अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, हाउ आर यू चिल्ड्रन? आई होप यू ऑल आर फाइन। व्हाट आर यू डूइंग नाउ? टुडे आई एक्सप्लेन द पोयम फोर स्टैंडर्ड। द क्लॉक ऑफ लाइफ, फोर्थ स्टैंडर्ड, सेकेंड लैंग्वेज इंग्लिश। द फर्स्ट पोएम ऑफ द फोर्थ स्टैंडर्ड इज द क्लॉक ऑफ लाइफ। क्लॉक मीन्स घड़ी, लाइफ मीन्स जिंदगी, वक्त की घड़ी, वक्त के बारे में मालूम करेंगे टुडे। I explain about the clock of life. The first stanza is the clock of life is owned but once and no man has the power to tell just when the hands will stop at late or early hour. Means the owned means zakhm. Ghadi mein, ghadi ya waqt ki zindagi jab khatam ho gayi, matlab waqt chala gaya. एंड नो मैन हैज़ द पावर, किसी शख्स में ये ताकत नहीं है। एंड टू टेल जस्ट वेन द हैंड्स विल स्टॉप, के कहें कि वक्त को रोका जाए। एट लेट और अर्ली आवर, यानी लेट हो या जल्दी हो, वक्त चला गया हो तो उसे वापस नहीं ला सकता। सेकेंड स्टैंजा, टू लूज वंस वेल्थ इज सैड इंडीड, टू लूज वंस health is more, to lose one's soul is such a loss that no man can restore. अगर दौलत खो गई तो कोई गम नहीं होता, मगर सेहत, to lose one health is more, सेहत बड़ी दौलत है, अगर सेहत खो गई तो गम होता है। There is a famous proverb like, if wealth is lost nothing is lost, if health is lost something is lost. To show that no man can restore, कोई भी शख्स वक्त को रिपेयर कर नहीं रख सकता या रिस्टोर कर नहीं रख सकता। In third stanza of the poem is, today only is our own, so live, love and toil with the will. Or the clock may soon be still, means today only is our own. आज जो भी वक्त है हमारे पास है वो हमारा वक्त है, इसलिए जिंदगी, so live, जिंदगी गुजारो, love प्यार के साथ, toil means work काम के साथ, and will बेहतर ख्वाहिश के साथ, जब तक कि आपके पास वक्त है। फॉर द क्लॉक मे सून बी स्टिल। एंड इन नेक्स्ट देर इज सम मीनिंग्स, लाइफ, लाइफ इज जिंदगी, ओन्ड जख्म, पावर, पावर मीन्स ताकत, अर्ली जल्दी, लूज खो देना, लूज मीन्स खो देना। दिस ऑल आर द मीनिंग्स फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक। सैड गम, सोल रू, लिव रहना, प्यार लव प्यार, टॉयल काम वर्क, वेल्थ दौलत, हेल्थ सेहत। द नेक्स्ट पेज the new words from the textbook, wind, make a clock work by turning a key or handle, toil means work, restore, repair, bring back. Then this poem is written by Robert H. Smith, poet name is Robert H. Smith.
डियर चिल्ड्रन रीड दिस पोयम अगेन एंड अगेन. थैंक यू स्टूडेंट, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. थैंक यू.